हिकअप्स जो है उसका रीज़न क्या है? हिकअप्स जो होते हैं वो होते हैं ड्यू टू स्पाज्म ऑफ डायफ्राम्स। जो डायफ्राम्स का स्पाज्म होता है, मतलब स्पाज्म मतलब इनवॉल्यूंटरी कॉन्ट्रैक्शंस, ऐंठन जिसे बोलते हैं, तो स्पाज्म ऑफ डायफ्राम की वजह से हिकअप्स जो हैं वो होते हैं। ये एक मतलब रीज़न हो सकता है हिकअप्स का, ठीक है। बाकी इसके अलावा और भी हो सकते हैं कि मान लो कुछ प्रेशर पड़ रहा हो या कुछ भी रीज़न हो सकते हैं। तो वन ऑफ द रीज़न ऑफ हिकअप्स इज़ ड्यू टू स्पाज्म ऑफ डायफ्राम।